Good morning everyone. Today in this video of class 8 biology, we'll be studying chapter microorganisms. We'll study about microorganisms. We'll see how they are harmful to us and what are those harmful microorganisms. So let's start with the first harmful effect, that is microorganisms causes diseases. Microorganisms ke karan kya hota hai? Diseases hote hain. Theek hai? The microorganisms that cause diseases are called pathogens or germs. और वैसे microorganisms जिनके कारण disease होते हैं, जिनके कारण बीमारियाँ होती हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग? Pathogens या germs बोलते हैं. क्या बोलते हैं? Pathogens या उन्हें pathogens या germs बोलते हैं. ठीक है? Now these pathogens, they enter our body in these of the following ways. फर्स्ट इज थ्रू एयर. एयर के हेल्प से एंटर करते हैं. ये कॉज क्या करते हैं? कॉमन कोल्ड, चिकन पॉक्स, दिस टू आर नोन टू यू. नेक्स्ट इज मम्प्स. दे कॉज इज स्वेलिंग इन आर नेक. ओके, स्वेलिंग, सूजन. ठीक है? नेक्स्ट इज मेजल्स. दे कॉज रेड स्पॉट्स ऑन स्किन. इनके कारण, मेजल्स के कारण क्या होता है? रेड स्पॉट्स ऑन स्किन. पोलियो एंड फ्लू. दीज आर थिंग्स आर नोन टू यू. दीज आर द डिजीजेज दैट आर कॉज बाई माइक्रोब्स वेन दे इंटर थ्रू एयर. नेक्स्ट इज फूड एंड वाटर. वी हैव कॉलेरा दैट कॉजेज स्टमक पेनिंग एंड वोमिटिंग. एंड वी हैव टाइफॉइड दैट कॉजेज फीवर एंड वोमिटिंग. हाउ? वेन माइक्रोब्स एंटर आर बॉडी थ्रू फूड एंड वाटर. Next is through cuts and wounds. These are tetanus. Tetanus, what happens? It makes muscle hard and it makes it quite hard so that we cannot move it. हम लोग muscles को move नहीं कर पाते. ये microbes जो हैं वो human में नहीं, animals और plants में भी disease cause करते हैं. Let's see few diseases that are present in animals and plants. First is anthrax. It is related to skin and lungs. It is caused in human as well as cattle. It is caused by bacterium. Anthrax ये disease है किसका? Skin और lungs का disease है. ये human और cattle दोनों में होता है. ठीक है? किसके कारण होता है? Bacterium. Bacterium के चलते होता है. ठीक है? Next is citrus canker. ये citrus fruits में होते हैं. ठीक है? इनका कारण क्या है? Bacteria. ये किसके कारण होते हैं? Bacteria. लास्ट इज रस्ट ऑफ व्हीट. इट इज कॉज्ड बाय फंगस. ओके, नाउ लेट्स सी हाउ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दे स्पॉइल आर फूड. हाउ दे स्पॉइल द फूड. फर्स्ट इज ग्रोथ ऑफ माउल्स कैन मेक फूड अनफिट फॉर कंजम्पशन. वंस द माउल्स दे ग्रो ऑन फूड आइटम्स, इट दे रिलीज सम टॉक्सिक सब्सटेंसेस. एज अ रिजल्ट फूड बिकम्स अनफिट फॉर कंजम्पशन. और वैसे फूड को इफ़ यू कंज्यूम दोज फूड्स, it will lead to food poisoning and other diseases. Understood? Next is fermentation of fruit juices, tomato juices by yeast make it unfit for consumption. Now last day we studied what is fermentation. Conversion into alcohol and CO2 gas. Conversion into alcohol and CO2 gas. So fermentation of fruit juices and tomato, theek hai, what it leads to? What it makes it quite unfit for consumption. Okay, it leads to its spoilage. Okay, next, souring of milk, rotting of potatoes, vegetables and fruits are due to action of bacteria. Last is the microorganisms growing on food, sometimes they produce toxic substances which when consumed can cause serious illness called food poisoning. Now these microorganisms, when they grow on food, they release toxic substances. Toxic means poisonous. Now when these toxic substances are consumed, it may cause food poisoning. Kya cause kar sakta hai? Food poisoning. Kya? Jo toxic substances माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रिलीज़ करते हैं फूड आइटम्स पे,
ठीक है. सो यू हैव टू कीप टेक केयर दैट वंस फूड इज कुक्ड फ्रेश. ओके सो ईट ओनली दोज फूड आइटम दैट आर कुक्ड फ्रेश, नॉट द स्टेल वंस और दैट हैव बीन पैक्ड फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, बिकॉज देयर इज अ ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स एंड देन टॉक्सिक सब्सटेंसेज आर रिलीज दैट मे लीड टू फूड पॉइजनिंग. अंडरस्टूड? नाउ लेट स्टार्ट विथ फूड प्रिजर्वेशन. प्रिजर्व करना का मतलब बचाना, ठीक ढंग से रखना, ठीक है. तो फूड प्रिजर्वेशन मतलब टू कीप फूड इन अ प्रॉपर वे इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट इट फ्रॉम स्पॉयलिंग, ठीक है. फूड को अच्छी तरह से रखना, स्पॉयल होने से बचाना, क्या बोलते हैं उसको, फूड प्रिजर्वेशन. नाउ फूड प्रिजर्वेशन इज द प्रोसेस ऑफ ट्रीटिंग एंड हैंडलिंग फूड टू इधर स्टॉप और स्लो डाउन फूड स्पॉयलेज एंड दस अलाउ फॉर लॉन्गर फूड स्टोरेज. मतलब फूड प्रिजर्वेशन वो प्रोसेस है जिसमें वी ट्रीट फूड और वी हैंडल फूड इन सच अ वे, इस तरीके से हम लोग फूड को ट्रीट करते हैं, हैंडल करते हैं, सो दैट ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स इज इधर स्टॉप्ड कम्प्लीटली, ठीक है. या तो वो कम्प्लीटली स्टॉप हो गया हो या फिर स्लो डाउन हो गया हो, ठीक है. देयर नंबर हैड बीन डिक्रीज्ड. क्यों? टू प्रिवेंट फूड स्पॉयलेज. फूड स्पॉयलेज को प्रिवेंट करना है और क्या करना है, फूड को लंबे समय तक रखना है. तो कोई आपसे पूछे कि फूड प्रिजर्वेशन क्या है तो आप क्या बोलोगे, फूड प्रिजर्वेशन इज अ प्रोसेस, एक तरीका है जिसमें हम लोग फूड को प्रॉपर वे में हैंडल करते हैं सच दैट ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इज इधर स्टॉप्ड और स्लोड डाउन, ठीक है. ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को या तो स्टॉप कर दें या फिर स्लो डाउन कर हो जाए वो प्रोसेस ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का. और ये स्टॉप होने से और स्लो डाउन होने से क्या होगा, फूड स्पॉयलेज के चांसेस कम होंगे, और फूड स्पॉयलेज के चांसेस कम होंगे तो फूड विल लास्ट फॉर लॉन्गर. अंडरस्टूड? नाउ हाउ इट कैन बी डन, इट कैन बी टू वेज, इट कैन बी डन इन टू वेज. फर्स्ट इज किलिंग माइक्रोब्स इन फूड, जो भी माइक्रोब्स फूड में है वी शुड किल देम. एंड सेकेंड इज स्टॉपिंग माइक्रोब्स फ्रॉम ग्रोइंग अगेन, मीन्स माइक्रोब्स की ग्रोथ को स्टॉप करना, रोकना, ठीक है. वॉट एवर इज द नंबर ऑफ माइक्रोब्स वो डिक्रीज होना चाहिए, वो इंक्रीज नहीं होना चाहिए, ठीक है. उनके नंबर को डिक्रीज करना या स्टॉप करना. तो कौन सा दो तरीका है, फर्स्ट किलिंग माइक्रोब्स इन फूड एंड सेकेंड इज स्टॉपिंग माइक्रोब्स फ्रॉम ग्रोइंग अगैन. अंडरस्टूड? नाउ मेथड्स क्या है फूड प्रिजर्वेशन का. फर्स्ट इज पैश्चराइजेशन ऑफ मिल्क, ठीक है. इनके इस प्रोसेस के इन्वेंटर कौन थे, लुईस पाश्चर. कौन थे, लुईस पाश्चर. नाउ पैश्चराइजेशन ऑफ मिल्क में क्या बोलते हैं, पैश्चराइजेशन इज द प्रोसेस ऑफ प्रिजर्विंग मिल्क बाई हीटिंग इट टू अ हाई टेम्परेचर फॉर हाफ अ मिनट एंड देन कूलिंग इट क्विकली. मतलब मिल्क को फॉर हाफ अ मिनट दैट इज 30 सेकेंड्स के लिए हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पे. हाई टेम्परेचर पे 30 सेकेंड्स के लिए हीट करते हैं तो जो भी माइक्रोब्स होंगे, ठीक है, मिल्क में जो भी माइक्रोब्स होंगे, बैक्टीरिया है, ठीक है, जो प्रेजेंट हैं उसमें, उन बैक्टीरियाज क्या हो जाते हैं, दे गेट किल्ड. एंड आफ्टर हीटिंग एट अ हाई टेम्परेचर फॉर हाफ अ मिनट वी हैव टू कूल इट डाउन क्विकली, और तुरंत उसको कूल कर देना है, ठीक है. अंडरस्टूड? नेक्स्ट इज हीटिंग. हीटिंग फूड टू हाई टेम्परेचर किल माइक्रोब्स. अगर हम लोग फूड को हाई टेम्परेचर तक हीट किए तो क्या होगा, माइक्रोब्स विल गेट किल्ड एंड वंस माइक्रोब्स इज किल्ड फूड गेट्स कंजर्व्ड, सॉरी प्रिजर्व्ड, फूड गेट्स प्रिजर्व्ड. नेक्स्ट इज कूलिंग. कूलिंग फूड स्टॉप्स माइक्रोब्स फ्रॉम ग्रोइंग एंड रिप्रोड्यूसिंग. मतलब कूल करने के प्रोसेस से क्या होता है, माइक्रोब्स का ग्रोथ को वी कैन स्टॉप, ठीक है. एंड इफ द ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स इज स्टॉप्ड देन इट विल लीड टू फूड प्रिजर्वेशन. क्योंकि हम लोगों को पता है कि फूड को दो ही प्रोसेस से हम लोग प्रिजर्व कर सकते हैं, फर्स्ट या तो माइक्रोब्स को किल कर दें या सेकेंड या माइक्रोब्स के ग्रोथ को स्टॉप कर दें. तो यहाँ हाई टेम्परेचर में क्या होता है, माइक्रोब्स किल हो रहे हैं, और कूलिंग में क्या हो रहा है, ग्रोथ को स्टॉप किया जा रहा है. नेक्स्ट ड्राइंग.
ड्राइंग रिमूव्स वाटर दस स्टॉप्स ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स एज दे कैनॉट ग्रो विदाउट वाटर। माइक्रोब्स को ग्रोथ के लिए क्या चाहिए? मॉइस्चर चाहिए, लेकिन ड्राइंग के कारण मॉइस्चर नहीं मिल पाता है सिंस वाटर इवेपोरेट्स। ठीक है, सो दिस ऑल्सो लीड्स टू फूड प्रिजर्वेशन। एग्जाम्पल, पल्सेज, स्पाइसेस, ड्राई फ्रूट्स, ये सब किस प्रोसेस से होते हैं प्रिजर्व? ड्राइंग प्रोसेस से। अंडरस्टूड? नेक्स्ट इज केमिकल प्रिजर्वेटिव्स, मतलब केमिकल्स का यूज़ करके हम लोग माइक्रोब्स के ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं। ये केमिकल प्रिजर्वेटिव्स कौन कौन से हैं? सोडियम बेंजोएट एंड सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। कौन कौन से दो केमिकल प्रिजर्वेटिव्स हैं? ये हैं सोडियम बेंजोएट और सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। रिमेंबर दिस टू नेम्स बिकॉज दे आर क्वाइट इम्पॉर्टेंट। ये बहुत इम्पॉर्टेंट नेम्स हैं दो आपको केमिकल प्रिजर्वेटिव्स के। ठीक है, नाउ दे आर यूज वेयर? जैम्स एंड केचप्स, दे आर यूज इन जैम्स एंड केचप्स। नेक्स्ट इज बाई एडिंग सॉल्ट। सॉल्ट जब ऐड करते हैं हम लोग तो क्या होता है? सॉल्ट फोर्सेस माइक्रोब्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स टू लूज वाटर। वंस दे लूज वाटर, व्हाट हैपेंस? मॉइस्चर इज लॉस्ट। इफ मॉइस्चर इज लॉस्ट देन व्हाट हैपेंस? ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म विल नॉट बी देयर, इट विल इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, उनका प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाएगा। ठीक है, देखिए एडिशन ऑफ सॉल्ट कहाँ होता है? फिश, पिकल्स एंड चिप्स, ये सब है। ठीक है, सो टुडे वी हैव डन थ्रू ऑल दिस टॉपिक्स दैट आर प्रेजेंट इन द चैप्टर। प्लीज रिवाइज इट वंस, ऑल दिस टॉपिक्स व्हाट एवर इट हैज बीन टॉट टिल नाउ। ओके, थैंक यू, स्टे होम, स्टे सेफ एंड कीप स्टडिंग।